हेलो ब्यूटीफुल पीपल, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मोना भाई। आई होप ऑल यू आर गुड। सो गाइस, मेरा बहुत दिन से भाई शौक था एक पीसी बिल्ड करेंगे। वो तो आप लोग को बता ही दिया। और मैं ढाका किस लिए आया? सिर्फ एक पीसी बिल्ड करने के लिए। मैं एक पीसी बिल्ड करने जा रहा हूँ, जो आप लोग को पता है। तो पीसी बिल्ड करने के लिए भाई मैं सभी को लेके, मेरा खालू, मेरे पापा, मेरे खालू के कोलीग को लेके आईबीडी भवन में चला आया और एक भी वीडियो नहीं बनाया और पार्ट्स टार्ट्स सब कुछ सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट क्या करूंगा भाई, सिलेक्ट तो घर से ही सिलेक्ट करके ले गया। सब कुछ फाइनल कर लिया और हाफ पेमेंट भी कर दिया। 50,000 पहले पेमेंट कर दिया। तो मेरा पीसी बिल्ड करना स्टार्ट हो गया और मैं इस टाइम पहले का कुछ भी वीडियो नहीं बनाया, तो बाद का जब पीसी सेटअप कर रहा है उसका वीडियो बनाया। तो आओ आप सभी लोग एंजॉय करिए, पीसी का सेटअप जो हो रहा है उसको एंजॉय करिए। উনি পারবে আমি $284 হ্যাঁ दिमाग घूर गया भाई। আপনার সাথে কথা বলতেছি। খুলে দিচ্ছি যেমন এই কেজি নিয়েছে কোনটা এটা কি ওই জন্য তো চেঞ্জ করা হলো না। মাইক্রো ATX নিয়ে আসলাম। প্রথমে তো বড়টা ছিল। মনিটর গুলো কি আসছে? সমস্যা কি না এটা যাবে আমরা তো চেষ্টা করতেছি দুই ভাই মনিটর চেক করে দিবে না? মনিটর চেক করে দেন আপনাদের? মনিটর চেক করে দেয় না? জি সব চেক করে দিবেন। ওটাই তো বলি, চেক করে দেন। কি পাওয়ার খুঁজছেন? পাওয়ার সাপ্লাই ওটাই পাস দিছি তো বলেন তো আদি ভাই পিসি যত্ন বলতে যত্ন বলো 2698 বলেন যা করছিস এটা নিয়ে বুঝছিস যে তুই অফিসের বাইরে হয়ে দোকানে পাবি না কেন পিটাই যখন আমি ওই পিসি যখন আমি দিয়ে কিছু করতে ওই পিসি গ্যাসিং মেশিন সব আমার ওখানে দেখে আসছে ওরার পর দেখে আসছে ব্যাগ র্যাম জ্বলেনি এখন। র্যাম জ্বলছে। আসলে কানেকশন ছাড়া দিয়ে গেলেন না। জ্বলবে অটো ভিতরটাও জ্বলে নাকি? কি বলে 5700X 5700X ও গ্রাফিক্স আসবে না, গ্রাফিক্স নাই।
প্রসেসরে গ্রাফিক্স নেই। না কিবোর্ডে ও দুইটাই মনে হয় একটা আরামে করা আছে, আরেকটা মনে হয় ইনহাউসে আছে। আরেকটা নাট আছে তো মেবি। ওনার ওই একটা নাট ওখান থেকে দিয়ে দিচ্ছে। ও এটা তো ইয়ার গ্লাসে। तो गाइस आईबीडी भवन डेली दिन रात 8 बजे ऑफ हो जाता है, क्लोज हो जाता है, डायरेक्ट एक बार ऑफिशियली इलेक्ट्रिसिटी ऑफ हो जाता है। इसलिए भाई आईबीडी भवन 8 बज के ऑफ, फुल आईबीडी भवन ऑफ। इसलिए तो आज हम नहीं ले सकते पीसी क्योंकि फुल कंप्लीट नहीं हुआ है, उधर सॉफ्टवेयर का काज बाकी है, मॉनिटर कुछ भी नहीं आया। सो अभी हम लोग को वसुंधरा जाना पड़ेगा और वसुंधरा भी 9 बज के क्लोज हो जाते हैं, ऑफ हो जाते हैं। आईबीडी भवन 8 बज के ऑफ हो जाता है और वसुंधरा हो जाते हैं 9 बज के ऑफ। और मेरा पीसी सेटअप में कुछ अगर गलती हुआ तो वो कमेंट करके जानना, और मेरा वीडियो करने का स्टाइल में कुछ गलती हो रहा है तो वो भी कमेंट करके जानना, मैं सही करने के ट्राई करूंगा। मैं तो सिर्फ ट्राई कर सकता हूँ और क्या करूंगा भाई। और आपका फ्रेंड को, आपका रिलेटिव्स को मेरा इस वीडियो शेयर कर देना। भाई भाई तू और मैं भाई भाई, तो शेयर कर देना भाई, सभी लोग भाई भाई है, इस भाई को भी शेयर कर देना और भाई के लिए। और सब्सक्राइब करना, फेसबुक से देख रहे हो तो लाइक बटन दबा देना।